Yes, good evening, everybody. Yeah. Didi, as you said ki you have to write magnificent outcomes or to-do list. So main jiske liye bhi likhti hu for any relationship, for anything. Aur wo ekdam se aise ho jata hai jaise pata nahi jadoo ho gaya. The next day it is, matlab mujhe pata chal jata hai ki it has been done. Wow. It's every day or matlab ho jata hai wo. Very nice. Which is, you have the magical power. You know, you already have become a magician. You have got the power. You have got the tools. You know how to talk about, you know how to deal with the situations. You know, hardly 4 days are left. Ab aap wo socho ki, yes. You are already a magician. Now you've right. seen and it is done. The only right. thing is you need to apply it. Mm. Right, right. It's totally your guidance. Everybody should apply in their lives and they do create magic. So I'm very happy कि हमारे 90% जितने भी लोग मेरे साथ यहाँ पे जुड़े हुए हर एक की जिंदगी में differences create हुए हैं और जिनके हुए आगे 5-10 दिनों में वो भी complete हो जाएंगे. I'm sure, 100% sure. And now इसके बाद दोबारा हाँ इसके बाद दोबारा करोगे ना यही वाला मुझे शुरू से करना. ये program end नहीं होने वाला, ये program next level पे जाएगा, end नहीं होगा. हाँ मुझे शुरू से करना है, ये मैंने शुरू वाले miss किया ना. हाँ कोई problem नहीं है. You are there as my assistant. I know that. And you have to become a magical reader. You know. I want to take it on. Yatish sir, how are you? मैं अभी हॉस्पिटल में ही हूँ. अच्छा. तो what is the status sir? What is the status? उनको अभी emergency में ही रखा हुआ है, वो थोड़ा revive कर गई है. नहीं हो जाएंगी, revive हो जाएंगी, don't worry. हाँ क्योंकि उन्होंने तो मना ही कर दिया था, फिर हमने थोड़ा मैं तो ambulance ही शुरू हो गया था, ambulance में मैं ही था, तो बोल रहे chances हैं. Yeah. Very, very good, sir. Whatever you are doing, it's a wonderful cause. And today, chapter is again for others' happiness in any case. Aaj ka jo chapter hai, dusron ke liye hi hai. And I was creating that only aur aapka call aa gaya. So it is the same thing which you asked, it is the same thing, how we can support others, our near dear ones, and how we can support in their health, how we can support in their finances, how can we can support in their, you know, whatever crisis they are going through. So this is the main chapter that we are doing it today. And most important, जो आप visualize कर रहे हो उनके बारे में, उसके अंदर अगर आप present होगे, that will be more impactful. Because you are creating it. चाय पी रहे हो उनके साथ, आप उनको आपके साथ बैठे हैं, हंसी मजाक कर रहे हैं, किसी चीज पे टॉपिक हो रहा है, and she's perfectly fine. मतलब you have to create that. And just magic stick घुमाते रहो, thank you करते रहो God को, और अपना gratitude show करते रहो. And most important, show the gratitude towards the hospital, to all the doctors, nurses. Ki kaun sa hospital hai? Apollo. Apollo, Apollo. Okay, got it. Apollo kaun sa area? Ye Sarita Vihar ke paas jo hai. Okay, got it. Theek hai. So abhi hum jab prayer shuru karenge na, we'll actually sprinkle magic dust over there. Don't worry. So we'll do that. तो बस मैक्सिमम डॉक्टर्स के ऊपर आप करो, डॉक्टर्स दे शुड गिव देयर बेस्ट ट्रीटमेंट टू दैट लेडी, दैट्स इट. जितना ग्रेटिट्यूड शो कर सकते हो, नर्सेस, डॉक्टर्स, स्टाफ मेंबर्स, जितने लोगों को जिसको भी मिलो, जहां आप बैठे हुए हो उनका आईसीयू में जितने पेशेंट्स हैं, इमरजेंसी में, हर एक को ग्रेटिट्यूड शो करो. यू क्रिएट दैट एम्बियंस सो दैट यू नो दैट मिरेकल्स हैपेंस. It is amazing, you know, when you do with for others, it is multiple times of fortune that you are creating for yourself as well. अभी भी उनके घरवाले आए नहीं हैं, वो सब बाहर हैं ना. तो अच्छा, आपने इनफॉर्म कर दिया? आपने इनफॉर्म कर दिया? हाँ हाँ, वो तो कर दिया था. तो सबकी 6 बजे की किसी की फ्लाइट है, किसी की 8 बजे की. And she stays alone? हाँ वो अकेली रहती है. Okay. Who's this? Vimmi. Monica and Vimmi. वो मेरे relative है. Yes, Vimmi. Yeah, I stay near Apollo. I'm in Sarita Vihar. Okay. If he needs anything, any help, any assistance,
आई एम देयर यतीश सर, ये मिमी मैम है, ये यही सरिता विहार में रहती है. अगर आपको चीज की जरूरत हो प्लीज आप इनका नंबर ले लीजिएगा. और आप ग्रुप में मिमी, आप ना जो मैजिक 30 का ग्रुप है ना, यतीश सर भी है उस ग्रुप में, तो आप अपना नंबर मिमी करके डाल दो. एनी थिंग रिक्वायर्ड ही एक्चुअली कॉन्टेक्ट यू. थैंक यू यतीश सर, यू जस्ट बी इन टच विद अस एंड दिस वी विल क्रिएट मैजिक. डोंट वरी, वी आर विद यू. यस, वी आर विद यू. Thank you so much. Good evening, Monica. Yes, good evening. Monica, I just want to share. Yes, please. Can I share? Absolutely. Okay. Today we had a kitty party online. And there we played tambola. It was only, houses. There were four houses. And I put the magic dust on it, on the, ticket and my phone. And we played. Otherwise, mera ye hota hai, I'm very unlucky. Mera kuch nahi aata hai uske andar. And it was the fourth last house. And miraculously, mera nikla wo. I was literally so happy. amount of quota se rehta hai, but still, you won that. That is a great thing. Wow, congratulations. देखो है छोटी छोटी विक्ट्री लेकिन खुशी होती है. यू खुशी होती है. सो यू आर नॉट अनलकी, यू आर लकी. यू हैव टू थिंक दैट योर लक इज विद योर मैजिक डस्ट. यू क्रिएटेड एंड इट विल हैपन. कभी नहीं होता कि मैजिक अपना काम ना करे. मैजिक करेगा, ओनली द काइंड ऑफ इंटेंसिटी ऑफ पुटिंग इट ऑन दैट. ये नंबर आ जाए. इट वॉज लाइक डिक्टेटिंग हर दैट नंबर. और वो तीन लास्ट के नंबर मेरे ही कॉल हुए एंड आई वन दैट. इट वॉज लाइक मैजिक. मेरे घर में भी ऐसे होता था, जब तंबोला खेली जाए या फिर कुछ लूडो खेली जाए तो कह रही है ये पता नहीं मैजिक स्टोन अपने साथ लेके बैठती है, पता नहीं इसके सबसे पहले आ जाता है. यस अनमोल. या मोनिका, आज तो एक इंटरेस्टिंग किस्सा मेरे पास, वैसे ही हमेशा ही होते हैं, बट आज एक और है, इंटरेस्टिंग वाला है. तो मेरी गाड़ी की चाबी का जो वो होता है की शेल, कैसे बताते हैं की शेल, मतलब जो जिसमें चाबी लगती है, बेसिकली जो ढांचा होता है, मोटर अंदर होता है ना, प्लास्टिक का ढांचा होता है, वो टूट गया था दो तीन दिन से. तो बड़ा परेशान घूम रहा था. तो मैं कल जो है चाबी वाले को दिखा के उसको ठीक करवाया था, नया ले लिया था, नया करवाया था, कल ही करी की शाम को करवाया था. और आज दिन में ना मैंने पहले से वो जो कजन ने सजेस्ट किया था इसको बचाने के लिए, सिलिकॉन कवर आता है काइंड ऑफ रबर का होता है, वो चाबी के ऊपर ढक जाता है जैसे होता है नॉर्मली, एंड है ना उसको लगा के की घुसा के मतलब अपना रखो नॉर्मली. तो आज दिन में जो है मैंने वो लगाया और उसको लगा के मैंने कहा बढ़िया लग रही है चाबी अपनी मस्त. और उसके बाद ले गया कार ड्राइव पे, मतलब अपने काम से गया बाबा जी के पास जाना थे. वो भाई साहब जब पहुंचा तो मैं मतलब घर से लौट के आया, गाड़ी से ये था, घर पे आया तो देखा चाबी निकल नहीं रही है. ठीक है, मतलब बंद हो रही है गाड़ी, इग्निशन ऑन ऑफ हो रहा है, बट वो चाबी ना निकल नहीं रही है. मैंने मेरे दिमाग, आप यू कैन अंडरस्टैंड दी, मतलब थोड़ा तो आप कोशिश करते हो, उसके बाद द फियर एंड पैनिक स्टार्ट्स ऑटोमेटिकली सेटिंग इन, यू कैन नॉट हेल्प इट समटाइम्स. मैं कहा भाई ये क्या चक्कर हो गया. मैंने कहा कल बनवाई है गाड़ी की चाबी, कहीं साला कुछ गड़बड़ उसने बना दी. अब तो मुझे तो मन में यू कैन गेट टू दैट स्टेज कि पूरा गाड़ी का लॉक चेंज, मतलब अभी मैं कहां पहुंच गया मुझे भी नहीं पता, मतलब लेट इमेजिन दैट वर्स. ठीक है, मैं पहुंच गया कि शोरूम पे जाना पड़ेगा, वो रिपेयर सेंटर पे पता नहीं कहां एंड मतलब वो चल रहा है. और फिर बीच में मेरे को कुछ काम था तो मैं वो भी काम कर रहा हूँ, मतलब सिर्फ गाड़ी से ही था, तो आई नो कि मुझे उसमें उतरना नहीं. अच्छा, क्योंकि चाबी बंद नहीं हो सकती तो मैं गाड़ी से उतर नहीं सकता, मतलब काइंड ऑफ अजीब सी सिचुएशन थी, मैं उतर के जा ही नहीं सकता. एंड आई वाज लाइक क्या करूंगा, बट चल बाबा जी का सामान देने जाना है ऐसे ऐसे. तो मैं गया, मैंने कहा मैं हेल्पर को बुला लूँ, ऐसा सोच रहा था मैं रास्ते में. करते करते फिर सडनली देखो, मतलब आउट ऑफ वो कहेंगे कि मुझे एकदम से याद आया यार, व्हाई डोंट आई ट्राई पुटिंग मैजिक डस्ट एंड सेइंग थैंक यू, बिकॉज आई एम गोइंग. अच्छा, मैं चाबी वाले के पास चला गया, चाबी वाला भी आज छुट्टी पे है, तो मेरी तो और समझ लो फट गई कि मैंने कहा यार कैसे होगा अब गाड़ी का, मैं अकेले क्या करूं, अकेला था मैं. और मैंने कहा कुछ भी बताऊंगा पापा को डांट खाऊंगा, मतलब वो तो सबसे पहले तो डांट खाऊंगा, उसके बाद कुछ बात करेंगे वो आगे. ठीक है, बुरी तरह खाऊंगा मैं, तूने क्या कराया, ये वो कहानी होगी. तो एनीवेज रास्ते में जब उन तो, मतलब एक समझ लो एक डेढ़ किलोमीटर का रास्ता होगा ड्राइव करते हुए आ रहा था मैं, बस
मैजिक डस्ट डालते हुए जा रहा था भाई चाबी पे। अब अच्छा मैं पहले सोचा मोनिका को फोन कर पूछू इसकी ऐसे केस में मैजिक डस्ट किस पे डालू किस पे डालू, मतलब मेरा इतना दिमाग नहीं काम करता डालू किस पे। ठीक है कार वाले पे डालू चाबी वाले पे डालू कार पे। फिर मेरे दिमाग में भाई निकालना क्या है, काम क्या क्या है, काम है स्टीयरिंग पे और चाबी निकलनी है स्टीयरिंग पे जो अड़ गई है। मैं कहा भाई इन दोनों पे डाल देता हूँ बिकॉज दे आर द मेन कंपोनेंट्स इन दिस केस। ऐसा दिमाग लगा के लॉजिकली मैजिक डस्ट डाला, थैंक यू मैंने एक या दो बार किया होगा। एंड बिलीव इट और नॉट सडनली मेरे को कुछ स्ट्राइक हुआ सडनली आउट ऑफ ब्लू। मेरे को लगा यार मैंने जो कहां से हुआ है मुझे भी नहीं पता, मेरे को लगा यार ये जो मैंने कवर लगाया है आज ना ये कवर तो कहीं अड़ नहीं रहा है रबर वाला। ठीक है क्योंकि ये तो मैंने आज नया लगाया, पहले तो चल रही थी गाड़ी कल तक तो चाबी वाले मेरा फोकस चल रहा था, कल चाबी वाले ने खराब बना दी चाबी। मैं भाई कवर तो चेक करो, फिर मुझे लगा शायद कवर में डाउट है। अच्छा मैं कवर को कोशिश फिर मैंने कोशिश करी एक जगह गाड़ी रोक के कवर को खींचने की, बट कवर भी खींच नहीं रहा है बिकॉज वो रबरी है स्लिपरी है और वो फंस गया अंदर। तो आई कैन नॉट जस्ट टेक इट आउट यू नो प्लक इट आउट। फिर मैंने दिमाग में कहा भाई कवर गया तेल लेने, लेट मी गिव इट अ शॉट। मैंने दिमाग में बोला लेट अस गिव इट अ शॉट, कवर तो है 100-150 रुपए का, नहीं होगा होगा बेकार। मैंने ऊपर से जरा सा जगह है ऊपर से लिटरली उसको रबड़ है खींच दिया, फट गया हल्का सा, फिर फट गया तो मैंने पूरा खींच दिया निकाल दिया खींच दिया। जैसे ही थोड़ा ऊपर कवर खींचा मैंने कहा अब नीचे जगह है, मैंने फिर चाबी घुमाई, मैंने कहा अरे वाह चाबी निकल आई। मैं भाई मैंने कहा भाई ग्रेटिट्यूड, मतलब आई नो दैट इट वर्क्स बट दिमाग में सिर्फ क्या भाई ग्रेटिट्यूड वर्क्स भाई, यही दिमाग ना रिपीटेड स्टेट में चल रहा था ग्रेटिट्यूड वर्क्स भाई मैजिक हो गया ना कि आप ये निकालो, विजडम तो वहीं से आया। दो मिनट के लिए ये भी आया था साला मेरे साथ ही क्यों सॉरी बट आया था नहीं उसको काउंटर किया दैट इज डिफरेंट बट इनिशियल रिस्पॉन्स ऑफ माइंड वॉज दैट ओनली यार मेरे साथ ये साला फालतू के फचीदे क्यों होते हैं, किसी के साथ तो जिंदगी में ऐसा फचीदा हुआ होगा कि चाबी का चाबी फंस गई और ऐसा तो साला कभी किसी नहीं, मतलब मेरे साथ ही भगवान यार तू क्या कर रहा है आजकल, यही क्वेश्चन था मेरा मतलब। बट इट रिमेन नॉट फॉर दैट लॉन्ग बट इट वॉज देयर दोस्तों, बट देन ऑफकोर्स दैट एक्चुअली हेल्प्ड एंड दैट्स व्हाट आई वांट टू लेट यू नो। थैंक यू सो मच फॉर शेयरिंग सर, दिस इज एवरीबॉडी इज गोइंग थ्रू फ्यू सम ऑर द अदर थिंग्स यू नो, but the important thing is you have to keep in mind that you are a magician. When you are a magician you can do anything, you can do anything. Main bata raha hu na mera washing machine chalna band ho gaya tha, acha khasa ek din pehle chal rahi thi, maine kapde dal diye surf dal diya, pani aa raha hai but wo ghoom nahi rahi hai, awaaze nahi aa rahi hai, maine kaha ab kya karu ab kaise hoga, kal tak to kuch chal rahi thi sab kuch theek thaak tha aur mere bilkul apne ye wale room ke bilkul bahar hi washing machine padi hui hai, तो यहाँ सामने मुझे मैजिक की किताब लगी, मैंने अरे मेरी मैजिक कब काम आएगा। मैजिक डस्ट डाला एंड विजुलाइज किया कि वो घूम गई है, कपड़े मेरे सूख चुके हैं और मैं उसको कपड़े डाल रही हूँ, और मैंने फिर अपना बस वही विजुलाइज करती रही, मैंने कुछ नहीं किया, विजुलाइज करती रही और करके छोड़ दिया। यू हैव टू गेट इट गो यू नो, इट्स नॉट दैट ऑल द टाइम वो टेंशन है तो पैनिक ही नहीं होना, यू हैव डन योर प्रेयर्स एंड लेट इट गो and it has gone to the universe in any case. नीचे गई बर्तन वर्तन धोए सब कुछ काम कुम करके फिर मैं ऊपर आई चलाई चल गई, that's it. कुछ करना ही नहीं, मतलब मुझे कुछ नहीं करना पड़ा, it was just I don't know why it was stuck, क्यों हुआ क्या हुआ था we don't know, but again that is again a learning for us you know, अगर washing machine रुक गई है तो that means बाकी चीजों को gratitude करो कि they are perfectly working. Electricity सही है, Wi-Fi सही काम कर रहा है, laptop सही काम कर रहा है, everything is working, so we should go gratitude to these things. उसके बाद मैंने everyday जब मैं इस कमरे में आती हूँ ना हर चीज को gratitude कर देती हूँ कि हर चीज को gratitude करो that they are working perfectly fine. So this is how you can come out of your day to day. नहीं तो क्या होता है वो panic ही, ये भी खराब हो गया ये भी, बस सब काम मेरे साथ ही होता है normally यही आता है सभी के साथ. Great, good evening everyone. Anybody else who would like to share? Monica, एक चीज और share करनी है. बिल्कुल जी. राखी वाले दिन I have to leave early, so I missed the class. So I just thought कि आज मैं उसको video को देखती हूँ. But mistakenly 22nd and 23rd जो day है, वो एक ही क्या कहते हैं?
टाइटल एक ही है उस डे पर ना लिखा हुआ, तो आई वॉज सर्चिंग, मैंने कहा ये दोनों शायद क्लास का एक ही है एंड डे अलग है, 23rd, 22nd and 23rd. तो रैंडमली आई वॉज सर्चिंग जो नीचे की पहले वाली जो आपने वर्कशॉप ली है, तो आई वॉज जस्ट गोइंग डाउन, मैंने कहा चलो रैंडम वो क्लिक करा, एंड यू नो मेरे को डे भी नहीं मालूम था, टॉपिक भी नहीं मालूम था, एंड रैंडमली वही क्लिक हुआ जो मैंने मिस करा. देन आई थॉट कि ये शायद हमने इस वाली वर्कशॉप में मिस कर दिया ये वाला चैप्टर, एंड यू हैव नॉट टेकन दैट चैप्टर एंड यू नो टाइटल. आई वॉज थिंकिंग, फिर मैंने वापस से 23rd वाला 22nd वाला मैंने वापस से वो खोला इस बार का वर्कशॉप, एंड देन आई सॉ कि वो सेम ही टॉपिक था विच आई मिस्ड, एंड रैंडमली मैंने आपका पास्ट वर्कशॉप वाले वो वाली खोली थी वर्कशॉप. इट वॉज यू नो अ मिरेकल कि वही वर्कशॉप खोली मैंने. तो आपके माइंड में थी, इट अट्रैक्टेड दैट मोमेंट. हां राइट राइट. क्यों मेरे को याद आ गया कि कल मेरे एक्चुअली क्या हो रहा था, देयर वाज समथिंग प्रॉब्लम. यतीश सर ने बोला कि मैम आपके अपलोडेड नहीं है, मैंने की थी और वो ड्राफ्ट में रह गई थी. अब उसको आई व्हेन आई रिक्रिएटेड इट, तो वो मेरा क्योंकि कल दोनों अपलोड हुए तो शायद टॉपिक का नाम मेरे सेव नहीं होगा. दैट इज व्हाट आई एम गेटिंग प्रेजेंट टू इट, अदरवाइज मैं चेंज कर देती. Now you are telling me today I'll change it, you know, I'll getting present to the money. Air wala hi likh diya shayad kal bhi. Yeah. And usme 369 ka wo tha. Then I searched the Google and maine, I read about it. I was curious ki maine wo miss kar diya, what it is about. And I went to the Google and usme search kar rahi thi. And I will find it more. But matlab wo jo mind mein tha, wo mere ko past par attracted. Yeah. So it, again, I would say the all things depends on your intention. अगर आपकी pure intention है, no matter what, कोई आपकी mother भी बात करी होगी, आपका brother बात करोगा, आपका partner बात करोगा, वो कहीं ना कहीं से वो आपको answer मिलेगा ही मिलेगा. If your intention is that, no matter how it will come, चाहे slide के रूप में, चाहे WhatsApp के group में, चाहे किसी message के रूप में, चाहे किसी कहीं आप जा रहे हो सामने कोई स्लोगन नजर आ जाएगा, सो यू विल गेट द आंसर एंड दैट इज अप टू यू, यू नो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप उसको किस तरह से अट्रैक्ट करते हैं. वेरी वेरी गुड. सो लेट अस. हाय मोनिका, आई हैव अ शेयरिंग. यू वांट, ओह ग्रेट, आज तो स्पेशली शेयरिंग है. यस. नहीं, रोज ही शेयरिंग होती है, मानवी एंड अंजना एंड अनमोल, तो मुझे इंस्पिरेशन मिलती है इनसे. टॉप ऑफ एवरीबॉडी आई थिंक मधु, तो मुझे लगा कि आई आल्सो मस्ट शेयर एंड व्हेन वी लाइक. हमें आपकी शेयरिंग रोज चाहिए, रोज. हां तो अभी मैं तुम सबसे इंस्पायर होके, संगीता का कॉल आया, कहते मेरे को तो टाइम ही नहीं मिलता, सब शेयरिंग करते हैं, सिर्फ मेरे को मिलेगा. आज सबसे पहले तो आप शेयरिंग कर रहा हूं. देख लो, अभी भी मेरी बारी नहीं आई, इन लोगों ने के बाद एक शुरू हो. ओके, सो जस्ट वांटेड टू टेल यू, माय सन इज शेफ, एंड अब ये लॉकडाउन में सब होटल्स बंद हैं, तो वो घर पे ही बैठा था, एंड ही टोल्ड मी कि आई वांट टू डू ऑन माय ओन, आई मीन स्टार्ट माय ओन बिजनेस, एंड मैं घर से ही बनाऊंगा एंड देन आई विल यू नो गेट इट डिलीवर्ड. तो आई सेड ठीक है, मैं आपको सपोर्ट करती हूँ, जो भी करोगे लेट मी सपोर्ट यू, जो भी काम होगा वो खुद से सामान लाना ये सब. और मैंने उसमें फिर अपना ड्रीम लिस्ट में मैंने लिख दिया कि इतना तक ये टाइम पे कर ले इस मंथ में, एंड जितना मैंने सोचा था एग्जैक्टली उतना ही अमाउंट इसने कमाया, रन कर लिया. या ही कुड टच दैट, एंड इट्स अ व्हाटएवर अमाउंट, आई मीन इतना नहीं, बट इट वाज जस्ट टू गेन एक्सपीरियंस एंड ही वांटेड टू डू एंड वी ऑल सपोर्टेड हिम, व्हिच इज अ वेरी बिग थिंग, यू नो लॉकडाउन. या इट्स अ बिग थिंग जब अपने आप बच्चे सोचते हैं, या ही इज टू यंग. वेरी वेरी नाइस. बट दिस इज अ स्मॉल शेयरिंग फ्रॉम माय साइड. I wanted to share. Not a small share, it's an achievement. it's an achievement. Great. And then one more thing which I shared with you, Monica, in the afternoon about my elder son. वो बाहर जाना चाहता है, and I was confused कि मतलब मुझे नहीं था कि ये बाहर जाए मन से, and I wanted him to stay here with me. But उसको है कि मैं पढ़ूं और अच्छे और upgrade करूं. He's doing well here also, but उसको है कि मैं और अच्छे से upgrade. I don't know why. So then
एक डिलेमा होता है कि पेरेंट्स के लिए कि क्या करें, तो अभी तो उसको हम सपोर्ट करें कि ठीक है जो आप चाहते हो करना वो करो. आई मीन मैंने उससे बहुत बात करी कि तुम ये क्यों कर रहे हो, यहीं पे रहो, यहाँ पे बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज हैं, डू इट. बट देन ही सेड नो आई वांट टू स्टडी अब्रॉड. तो अब देखते हैं. मेरे को वही कंफ्यूजन था व्हिच आई स्पोक विद यू इन द आफ्टरनून. यू नो यू व्हाट यू कैन डू, यू कैन गिव इट, गिव हिम अ चैलेंज. यू नो इफ यू वांट टू गो अब्रॉड सो देन जस्ट सी हाउ how you know you can arrange the things for yourself. kaise, kyunki scholarship bhi milti hai, there are so many options available jo ki kar sakta hai. let him, if he is so willing to let him do himself, let him go. haan abhi to wo yahi hai ki we have to support him, but later he says ki main kar dunga. ab that is a secondary thing jo bhi hoga. but karne wale to bacche yahi se karke jate hain, kyunki parents ko itna har ek ka parent thodi support kar sakta hai. haan itna nahi ho sakta. he is taking student loan. wo to student loan. aur scholarship bhi ek do college se bhi decide soch raha hai kya kare kya na kare. wahi baat yahi kahungi ki jo bacche karna chahte hain, they should take the initiative and they should arrange it for themselves. you know, let us see ki how much eager they are with, yeah, and how much potential they have. parents paisa kharch karke unko bheje and then you know thoda sa lagta hai. absolutely. aur wahan rehna bhi, it's not easy. yeah, Anmol was saying something. yeah, Anmol, main keh raha tha ki see what I could hear in this whole conversation was with all due respect, matlab I'm not saying anybody is not well off, but हर एक का ही होता है पेरेंट्स का जो फाइनेंशियल कंसर्न है, राइट. एक कहीं ना कहीं कहां से अरेंज करेंगे, तो फाइनेंशियल कंसर्न के लिए तो व्हाई डोंट यू यूज दिस मैजिक टू क्रिएट मोर फाइनेंसेस फॉर यू, और यू नो जस्ट प्रे फॉर दैट ही गेट्स द फाइनेंसेस और द स्कॉलरशिप दैट इज नीडेड फॉर हिम टू गो अब्रॉड. आई मीन यू कैन क्रिएट दैट, राइट. यू हैव मैजिक इन योर हैंड. सेम थिंग, तुम्हारे हाथ में मैजिक है, तुम्हारे हाथ में है सब कुछ, एंड व्हाटएवर यू कैन क्रिएट इट ऑन योर ओन, नथिंग एल्स. So, वो आपके हाथ में है, आप क्या करो कैसे करो. सो जस्ट क्रिएट इट. या ओके ओके दैट्स गुड. ठीक है, ऐसे ही करूंगी. थैंक यू. थैंक यू जी. थैंक यू सो मच. सो लेट अस स्टार्ट. एंड मोनिका, यस, कैन आई ऐड वन थिंग मोर इन दिस. जब मेरा बेटा, उसको यूएस जाना था, मैंने आई टोल्ड यू ऑल्सो कि जैसे रेकी का मैंने एक रेकी ग्रिड बना रखा था, एंड आई वॉज चैंटिंग, आई वॉज चार्जिंग माई ग्रिड एंड आई पुट द विशेज इन दैट. तो अननोइंगली कि कितना उसको परसेंटेज, कितना स्कॉलरशिप मिलेगा, आई पुट कि उसको 95-100% स्कॉलरशिप मिल जाए. बट आई डिडंट नो, क्योंकि सब स्टूडेंट्स का अलग रहता है, किसी मतलब इसके फ्रेंड्स को किसी को 60-70% या कुछ ऐसा. बट टच वुड, जो मैं इंटेंशन से आई वॉज ट्राइंग, यू नो आई वॉज प्रेइंग फॉर हिम, एंड जो मैं रोज कर रही थी ग्रेटिट्यूड, आई वॉज नॉट इन टू ग्रेटिट्यूड दैट वे डायरेक्टली, बट आई वॉज इन टू रेकी, praying, chanting, मतलब वो सारा कुछ I was doing, and जो prayers मैं अपना कर सकती थी वो. तो he got 95% scholarship. And after that, after a year or so, we thought कि अच्छा, एक लालच तो हर किसी में होता है ना. And then I thought कि okay, इसको जो form भरना होता है scholarship का, तो एक बार और रिवाइज करके वी शुड सेंड, मे बी 100% स्कॉलरशिप इसको मिल जाएगी. बिकॉज यू नो ऑलमोस्ट इनका एक साल का इट्स ऑलमोस्ट 60 lakhs एक साल का अमाउंट जो है, तो इट्स फॉर 4 years कोर्स. तो बाकी ठीक है, जो भी आपको पड़ता है यू आर स्पेंडिंग, बट स्टिल एक लगता है कि चलो लेट अस ट्राई. तो आई डिड दैट एंड हमने फिर से फॉर्म भरा, एंड इट वॉज यू नो रिवाइज टू 97%. Imagine. तो अभी हार्डली जो मतलब खर्चा हो रहा है कंपैरेटिवली कि हाँ इंडिया में रह करके पढ़ता, वो ट्रैवलिंग और ये सब ही इज गेटिंग ओवर देयर, तो इसका जो भी ट्यूशन फीस है एंड प्लस उसका जो रेंट है, फर्स्ट ईयर तो उनको कॉलेज कैंपस में रहना होता है, बाकी दे हैव टू टेक ऑन रेंट. तो 6-7 स्टूडेंट्स दे हैव टेकन एन अपार्टमेंट और सबके अलग अलग रूम्स हैं एंड दे आर स्टेइंग टुगेदर. तो उसका जो ट्यूशन फीस एंड रेंट वो सब कवर हो जाता है, ओनली जो पर्सनल उसका खर्चा खाने पीने का वो सब रहता है. एंड ही बॉट अ बाइसिकल, तो वो अपना बाइसिकल से
वो थ्रू करता है, अपना कम्यूट करता है एंड तो ऑलमोस्ट खर्चा ना के बराबर है. एंड आई वॉज टेलिंग माई सन, अभी मेरे को एक दिमाग में आया था तो आई सेड अभी इज इनटू इंटर्नशिप दिस ईयर, यहीं से कर रहा है, अदरवाइज ही हैज टू जॉइन इन यूएस ओनली, दूसरी जगह पर उसका इंटर्नशिप मिला था. तो टचवुड कई बच्चों को इंटर्नशिप यूएस जा करके ही करनी है, बट seeing the scenario, they said ki okay, you do from India only, they send the laptop by courier, office courier, yeah. And usme jo interview hua tha, that was only on phone. Achha. They haven't met face to face even. Matlab see, matlab kitna miracle hoti hai cheeze. And yeah, so he got the courier, laptop by courier, and he started his internship. He's doing it. Abhi usko 19th ko jana hai. And he will join the college. And तो मेरे को एक थोड़ा सा ये आया कि okay, whatever you are saving, it's you know earning. So you just write down कि तुमने first year में कितना कमाया. You are getting you know 97% from the college. तो we are saving on that. We can't afford कि हम इतना शायद 60 lakh हम नहीं afford कर सकते थे, हम भेजते ही नहीं तुमको US. But you have earned that scholarship because of your talent. You know, you were into squash and you earned that. So just calculate for 4 years. Or jo internship, internship pe abhi tum wahan ja ke karte, to you have to take some apartment on rent, you know, and food ka kharcha karna padta, wo sab aapka ya commuting ka kharcha. To abhi aap yahan ghar par reh rahe ho, you are staying at home, to pura ka pura aapka saving ho rahi hai. So you just calculate all that for 4 years, jo bhi aapne. So you will have the motivation, you have earned this much. Yes. After 12, you are earning. ये हम लोगों की Indian parents की बहुत बड़ी गलती है. In fact, you know, हम सभी की, even मैं अपने बेटे की भी बात करूंगी, क्योंकि हम लोग कहते हैं कि जब तक बच्चा सेटल नहीं हो जाए, we are, why? Let them think. क्योंकि अगर अब नहीं उनको हमने responsibility दी ना, क्योंकि हम लोग बीइंग अ पेरेंट, क्योंकि हमें पेरेंट्स ने हमें दिया, तो हम आगे भी यही सोचते हैं कि हम अपने बच्चे को सेटल कर दें. देखो, पूत सपूत तो धन संचय, पूत कपूत तो धन संचय. आप उसके हाथ में दे दो, कुछ भी दे दो, वो उड़ा भी सकता है. मैं ये नहीं कहूंगी आपके बच्चे उड़ाते हैं, बट दिस इज द राइट टाइम, इट इज योर करियर. बेटा इतना अमाउंट है, इतना अमाउंट हम कर सकते हैं, रेस्ट लेट अस सी कि हाउ यू कैन, यू नो, आजकल तो 100% स्कॉलरशिप भी है, ऐसा नहीं है कि नहीं है, इट इज देयर. सो वाई अपने बच्चा अपने कैलिबर पे क्यों ना जाए. बहुत बच्चे ऐसे हैं, और मैंने ये एक आर्टिकल पढ़ा था जिसमें एक ग्रुप है जो 0% मतलब 100% स्कॉलरशिप पे पूरा गाइड करते हैं हाउ यू कैन गो अबाउट इट. सो लेट योर चिल्ड्रन लर्न एंड एक्सप्लोर एंड डू ऑल दोज थिंग्स सो दैट दे आर ऑन देयर ओन फुट, यू नो दैट. क्योंकि हम लोग, हमको प्लेटर में दे रहे हैं, वही लोग हम दे सकते हैं. और आपके जिंदगी भर की कमाई आप उसको दे दोगे, और आप फिर पूछते रहोगे, और बच्चा वहां जाके अभी वो स्ट्रगल वहां और अलग करेगा. और अगर उस बच्चे ने 100% स्कॉलरशिप ली, वो अपने पैरों पे खड़ा है, उसको ये पता है कि मेरी अपनी काबिलियत पे मैंने वो किया है, तो दैट कॉन्फिडेंस विल गिव हिम अ लीडरशिप क्वालिटी, जो कि हम पेरेंट्स नहीं समझते. हमारा ना जान बसती है बच्चों के अंदर, लेकिन हम बच्चों को ना जमीन पे उतारना नहीं चाहते कि भैया तुम उतरो, धरती पे उतरो, कर चलो. हम इतना ज्यादा पैम्पर करके रखते हैं, वो आगे रिस्पेक्ट करे ना करे, वो आगे कुछ करे ना करे, बट हम उनको देते जा रहे हैं, देते जा रहे हैं. स्टॉप इट, वी बिकम सेल्फिश इफ यू रियली वॉन्ट. अब मैंने एक बहुत अच्छा सा एग्जाम्पल आपको दिया था, जो जिराफ होता है, जिराफ का जब बच्चा पैदा होता है, एकदम सॉफ्ट. आप सोचो, आपका छोटा सा बच्चा पैदा हुआ है, सॉफ्ट सॉफ्ट स्किन है, दो तीन थप्पड़ लगा दोगे आप पर, तो आपका दिल करेगा नहीं. तो जिराफ का बच्चा पैदा होता है, ऊपर से गिरता है नीचे, वो तीन किक मारते हैं कि पैदा होते ही भागना शुरू कर दे कि सारा टाइम मैं तेरे साथ नहीं रह सकती. सो बीइंग अ पेरेंट, वी नीड टू शो द राइट गाइडेंस टू द पीपल, यू नो. दैट इज व्हाई आई स्टार्टेड दिस मैजिक सेशंस. अभी इस छोटी एज में अगर बच्चे ग्रेटिट्यूड करना सीखेंगे, छोटा छोटा मैजिक करना सीखेंगे, तो पता नहीं कहां से कहां पहुंच जाएंगे, कहां क्या मिरेकल करेंगे, और उनके लिए लाइफ थोड़ी इजी हो जाएगी. तो हम लोग बच्चों को हमेशा पैम्पर के चक्कर में रहते हैं, चलो पैम्पर यार हम दे देते, ऐसे नहीं ऐसे करते, खुद तकलीफ में रहते हैं और बच्चों को देते. बट नो, लेट देम बी इंडिपेंडेंट, लेट देम, अगर वो टाइम लगा रहे, लगाने दो ना,
आएगा अपने आप, सीखेगा अपने आप, करेगा अपने आप. So please, you know, we have to make sure. Now, Sangeeta, this is a very good learning for you that what ma'am has shared. Yeah, I understand. Yes. And this is a life example for you. The aim that you have to tell me is just create magic. You have to create magic, you know. He has to take charge of himself. If he really wants to go, he has to take charge. And I know that the kids don't come back outside. But that is your prayer, that is your values, that will happen, you know, that way. मेरी मामा जी के बच्चे सब बच्चे बाहर हैं, वो कोई वापस नहीं आए, सब वहीं वहीं सेटल हो गए. अब बड़े बुजुर्ग जो मामा जी हूँ यहाँ बैठे हुए हैं. यू फील बैड अबाउट इट. अच्छा नहीं लगता हमारे को अकेले. फिर हम सोचते हैं कि अब देखो लॉकडाउन है, हम भी उनको नहीं देख सकते, बाकी लोग भी नहीं जा सकते. एज क्या हो रही है, 70 अबव एज है, 80 एज है, तो क्या कल किसको क्या हो जाए, किसी को क्या पता. अभी यतीश सर हमारे को बता रहे हैं कि उनके घर के पास में जो लेडी रहती है, देयर इज नोबडी टू टेक केयर ऑफ हर, ही इज देयर इन द हॉस्पिटल विद हर एंड शी इज इन एमरजेंसी. True, I got it. Yeah. Yes, let us. Monica, I'm sorry, but I found your words very biased. I'm sorry to say that. What biased? यार ऐसा नहीं है, हर कोई ऐसा नहीं होता यार. मेरे बहुत दोस्त हैं, हम सब लौट के आए हैं, मैं भी लौट के आया हूं. नहीं नहीं अनमोल, ये हर कोई नहीं होता, but at least you need to prepare for the worst. मैं ये बोल रही हूँ, एक worst situation के लिए prepare रखो. मैं ये नहीं कहती सारे बच्चे एक जैसे होते हैं, सब कुछ वो आपकी values पे depend करता है. But the only thing is उनको stand होने दो अपने आप, मतलब without anything let them stand. You have to make them independent. That is what my intention is. Okay. Right from the beginning, you need to make them stand. Being parent, we are so selfish. हम कहते हैं यार, हमने सफर किया है, हमारा बच्चा ना करे, क्यों नहीं, अरे करने दो ना. वो मैं समझ गया, वो बात agree. That I agree. Just don't give that much protection. You know, that is what I'm saying. तो देखो पता है, जहाँ आपको एक कम्फर्ट जोन मिल जाता है ना, बच्चा आउट ऑफ द कम्फर्ट जोन जाएगा ही नहीं, एफर्ट ही नहीं करेगा. अगर आप एक बोलोगे कि एक लाइन ड्रॉ कर दोगे एंड यू बिकम सेल्फिश इन दैट, दैट इज व्हाट आई एम ट्राइंग टू से. डोंट प्रोटेक्ट देम, लेट देम बी, बिकॉज वो दुनिया में, आपने उनको यहाँ तो प्रोटेक्ट कर लिया, बाहर जाएगा, बाहर जाके वो अपने आप को लीडरशिप में आगे इनिशिएट नहीं कर पाएगा. ऐसा नहीं है मोनिका, मैं यही तो बताना चाह रहा हूँ तुम्हें. मैं तो ऑनेस्टली बोल रहा हूँ, मैं तो अपने फादर के मनी से गया था, वो कह था, उसके बाद आई वॉज दी representative there a lot of you know areas I was dealing matlab catering, I was the president of his societies, I was doing a lot of things. There was a lot of people or a lot of kids my age jo wahan jaake mera growth wahan jaake hua. It's not about money, it's not about the environment. Nahi ab meri baat bhi suno, mera point bhi suno. It is not ki protective, wo alag cheez hai. Aapko main point se disagree nahi kar raha, but what I want to add is ki aisa reality nahi hai. बिकॉज वहां जाके जब आपको इंडिपेंडेंट आप जीने लगते हो, अपने आप ग्रो करने लगते हो. मे बी आई एम नॉट स्पीकिंग फॉर एवरीबडी, कुछ लोग डिप्रेशन में भी चले जा सकते हैं, कुछ लोग कहीं और भी जा सकते हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ देम कम आउट ऑफ देयर ओन यू नो स्किन. बिकॉज उनको जो एक्सपोजर मिलता है ना, ठीक है, विद ऑल ऑनेस्टी, मतलब जब तक आप बहुत रिच फैमिलीज की बात नहीं कर रहे, आदमी को वहां खर्चा खुद चलाना पड़ता है. मैं भी वहां पार्ट टाइम जॉब, इसलिए नहीं कि मेरे फादर नहीं दे सकते थे. That is what I'm saying. You have to give the charge of their life to them. मैं सिर्फ चार्ज लेने की बात कर रही हूँ. ओवर प्रोटेक्शन जो है वो आगे नहीं बढ़ पाएगा बच्चा. आप उनको चार्ज दो कि they should take the charge. They should be mentally prepared कि they have to do everything over there. एक प्रोटेक्शन ना देके उनको एक चार्ज दो कि they have to take the charge of their life. That is okay. That everybody has. It is not कि भाई वो है, लेकिन हाँ उन जो लोग बाहर जाते हैं, अब तुम तो बाहर करके वापस आ गए, दैट इज अप टू यू, इट्स योर कॉल. बट देन आल्सो, अब संगीता ने जैसे मुझे इसका बैकग्राउंड बताया, इस बच्चे का बैकग्राउंड बताया, तो मेरे को ये पता है कि आई रियली वांट, बिकॉज देन शी आस्क्ड हर हिम कि वापस आओगे कि नहीं आओगे, कि मैं आपको वहां बुला लूंगा. सो ही इज ऑलरेडी, हां वो ठीक है, सो इट इज ऑलरेडी देयर, सो देयर इज नथिंग रॉन्ग. मतलब कुछ गलत भी नहीं है इसके अंदर, बच्चा अपने लाइफ के बारे में सोच रहा है. But then he should take the charge ki yes, then independently chale na phir aage. That's what my thing was. Okay, theek hai. So it depends on case to case in any case. I got it, got it. Yeah, okay. And I also understand that. Yeah. So in this, the kind of values they have, that also matters. You know, yeah, how did they very take further? Very Yeah. Main is cheez pe, main ek cheez bolna chahungi. When I got married, I was 21.
मैं अपने ग्रेजुएशन मैंने कंप्लीट की थी उस टाइम पे, और मेरी शादी हुई, मैं वहां चली गई. और उस टाइम पे लाइक मैंने बताया था कि मैं सबसे छोटी हूँ पूरे अपने खानदान में, और मैं बहुत पैम्पर्ड, लाइक कुछ भी नहीं किया कभी, कुछ भी नहीं, सिर्फ एक ये था कि फुलके बनाती थी और कुछ भी नहीं करती थी घर पे. तो जब वहां गए तो वहां पे हर तरह की जॉब करनी पड़ती है. तो मेरी तो कुछ ऐसा था, मेरे के सर्कमस्टांसेस ही कुछ ऐसे थे कि माय हस्बैंड ही वाज नॉट लाइक ही वाज डूइंग जॉब, बट वो जॉब से ज्यादा दूसरे कामों में ज्यादा थे. तो आई हैव टू अर्न, क्योंकि मुझे घर चलाना था अपना. और आप मानोगे, मेरा ख्याल मेरी बेटी हुई, आफ्टर 4 या 5 days आई ज्वाइंड अ जॉब जिसमें मुझे रात की शिफ्ट लगानी पड़ती थी, और मॉर्निंग में मेरी एक पेड ट्रेनिंग होती थी क्योंकि मैंने वहां पे जाके स्टडी की थी, और उसके बाद एक जॉब होती थी, और फिर आके सिर्फ 2 घंटे में घर पे रहती थी. और फिर उसके बाद जब मुझे रेगुलर जॉब मिली, आई वॉज लाइक वर्किंग फ्रॉम 6 AM टिल रात के 11:30 बजे तक, और खड़े होके जॉब थी ये सारी. तो मेरे पापा मम्मा इस इन बिटवीन मैंने एक वहां पे, जैसे हमारे यहाँ पे मैकडोनल्ड्स वगैरह होते हैं ना, वहां पे भी जॉब की. तो वहां पे मेरी जॉब थी जो मैंने ये बेटी के बाद ज्वाइन की, तो वो थी क्योंकि वहां पे पहले अभी किसी को सारे एकदम से आगे नहीं खड़ा करते जो कस्टमर सर्विस के लिए होते हैं. तो वहां पे ये था कि पहले आपकी जॉब थी डिश वॉशिंग की. मैंने ग्रेजुएशन की हुई थी, हाँ वहां पे की हुई है. और लाइक अब जैसे मैं बिल्कुल बहुत ज्यादा पैम्पर्ड थी ये सारा कुछ, तो मेरा ना एक बार वहां पे हाथ जल गया. तो आई कॉल्ड माय फादर कि पापा ऐसे हाथ जल गया, क्या करूं ये वो. तो उन्होंने मुझे बताया कि ऐसे अगर कुछ है पास में ये चीज, तो ही क्राइड. तो उसके बाद जब मम्मी ने पूछा कि क्या बात होगी, उसका फोन आया ऐसे, कहते वो पहले छुपाते रहे, नहीं नहीं. तो जब बताया तो मम्मी बड़ा रोई कि मैंने अपनी बेटी के लिए, बेटी को इसलिए भेजा था, ये था वो था. तो पापा ने कहा 1 मिनट, कहते वो अपना काम कर रही है क्योंकि उसने अपना घर चलाना है, और मैं चाहता हूँ ये चीजें उसको पता चले क्योंकि उसको पैसे की वैल्यू पता चलेगी. मेरा सिर्फ इतना कहने का मतलब था, द पर्सन शुड बिकम अनस्टॉपेबल नो मैटर व्हाट सिचुएशन कम्स अप. बिल्कुल बिल्कुल मैम, बिल्कुल. और मेरे को ये लगता है कि जब हम बच्चे को, हमें बच्चे को जरूर भेजना चाहिए, उसको इनकरेज करना चाहिए कि करो, क्योंकि यहाँ पे हमारे इंडियन पेरेंट्स की क्या मेंटेलिटी है, बच्चा डिमांड करता है, अगर नहीं भी करेगा, जिद करेगा, हम उसे ला के दे देते हैं. पर वहां पे जब वो जाता है तो उसे पता चलता है कि भाई मुझे कमाना भी खुद है, मुझे खर्च भी ऐसे करना है, और मुझे कॉलेज की फीस भी देनी है, या मुझे अपने घर भी चलाना है. तो उसे हर चीज की पता चलता है कि उसे कैसे मैनेज करना है. वहीं से ही है. बिल्कुल बिल्कुल मैम. चलो लेट अस स्टार्ट, बहुत सारी शेयरिंग हो गई आज तो. लेट अस शो ग्रेटिट्यूड एंड वी शुड शो द यू नो लॉट्स ऑफ ग्रेटिट्यूड टू द अपोलो हॉस्पिटल वेयर द पेशेंट इज देयर, यतीश सर इज ओवर देयर. सो लेट अस स्टार्ट. Thank you, thank you, thank you, thank you, God, thank you, universe. I love you, God, I love you, universe. Thank you, God, thank you, universe, for giving us such beautiful life. Thank you, God, thank you, universe, for giving us these beautiful moments. Thank you, God, thank you, universe, for this magical session. Thank you, God, thank you, universe, for creating such beautiful moment. We bless all the doctors, all the nurses, all the staff of Apollo Hospital. That lady, she is in emergency. We pray for all the patients of Apollo Hospital. We sprinkle magic dust to each and every patient for their well-being. We want her to be back, and she is very happy at home. Yatish sir ke ghar ke bilkul saath rehti hain. And Yatish sir ke saath baith ke wo chai pi rahi, and she is very happy enjoying with their children, aur bahut khush hai. Let us put magic dust on her with lots of intensity and lots of gratitude to all the doctors treating her. She is healthy, she is fit, she is safe, she is happy, enjoying with her children. Thank you, God. Thank you, universe. Thank you so much for being so kind
Thank you so much for taking care of each one of us. Thank you so much, God. Thank you, thank you, thank you. Blessings to all. Thank you so much. Yeah. So yesterday was the air that we talked about, and five times you need to take the breath. Stop and think for the glorious air that you breathe. Feel the air moving inside your body and feel the joy of breathing it out. Thank you for the magical air that I breathe. How many of you did this? Or kya mehsoos hua? Just ek koi banda share kare. Anybody who did it? Aaj to itna sundar mausam tha, barish thi. What beautiful weather it was like. एक आज मैं जैसे सुबह कर रही थी, एक मैसेज आया मेरे पास और मैसेज में मुझे लिखा था जो हमारी ये पांचों उंगलियां होती हैं, ये फाइव फिंगर्स जो होते हैं, दे आल्सो रिप्रेजेंट द नेचर. यू नो द लिटिल फिंगर रिप्रेजेंट्स अ वाटर, द रिंग फिंगर रिप्रेजेंट्स अ स्काई अर्थ, एंड द मिडल फिंगर रिप्रेजेंट्स द स्काई, एंड दिस फोर फिंगर रिप्रेजेंट्स एयर, एंड थंब रिप्रेजेंट्स फायर. मतलब इन जब हम इनको हाथों को यूज करते हैं तो वी आर यूजिंग फाइव एलिमेंट्स ऑफ द अर्थ. सो व्हेन वी से शो ग्रेटिट्यूड टू आवर फिंगर्स, तो वी आर गिविंग ग्रेटिट्यूड टू ऑल द फाइव एलिमेंट्स ऑफ द यूनिवर्स. सो सी दिस इज सो ब्यूटिफुल. सो आई स्टार्टेड गिविंग दैट ओनली. कितना अच्छा है कि हम अपने हाथ में बैठे बैठे ऐसे ग्रेटिट्यूड किया, हाथ को फिंगर्स को ग्रेटिट्यूड करेंगे, एंड दिस इज गोइंग टू द फाइव एलिमेंट्स ऑफ द यूनिवर्स. सो ब्यूटिफुल इट इज. ग्रेट. सो लॉट्स ऑफ शेयरिंग हैपेंड, यू नो. सो लेट अस, टुडे वी हैव अ ब्यूटिफुल टॉपिक दैट इज अ मैजिक वैंड. यानी कि हम लोग जादूगर तो बन गए हैं, लेकिन हमारे पास छड़ी नहीं आई थी. आज हम सबको छड़ी भी मिल जाएगी. द पीपल हु वेट फॉर मैजिक वैंड फेल टू सी दैट दे आर द मैजिक वैंड. आप खुद एक मैजिक वैंड हो, और ये बात ध्यान रखो आप. हम सोचते हैं कि मैजिक बाहर से आएगा, कहीं से नहीं आया. मैजिक इज इन योर हैंड, द स्टिक इज यू एज अ लाइव, यू नो. तो संगीता, आई होप यू आर रीडिंग द चैप्टर टुडे. या श्योर. यस. थैंक यू फॉर गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी. यस. सो So today we are doing 24th chapter. Magic wand. Yes. Monica, वो PDF file I think गायब हो गई है. हाँ, PDF लिख रहा है. वो folder लिख रहा है मैं सर. Okay. Is it visible? Yeah. Yes. Yes. Now we can start. Okay. Have you ever wished you had a magic wand so that you could just wave your wand and help the people you love? Well, today's magical practice will show you how you can use life's real magic wand to help others. When you fervently want to help another person, you have immense power, but when you direct that power with gratitude, you really do have a magical wand that can help the people you care about. Energy flows where your attention goes. And so when you direct the energy of gratitude toward another person's need, that's where the energy goes. This is the very reason why Jesus said thank you before he performed a miracle. Gratitude is an invisible but real force of energy, and coupled with the energy of your desire, it is just like having a magic wand. People who wait for a magic wand fail to see that they are the magic wand.
Thomas Leonard, personal development coach. If you have a family member, friend, or anyone you care about who is lacking physical health, in financial trouble, unhappy in their work, stressed, suffering because a relationship has ended, lost confidence in him or herself, suffering from mental problems, or feeling down about their life, you can use the invisible force of gratitude to help them with their health, wealth, and happiness. To wave your magic wand for another's health, imagine that the person's health has been fully restored and say the magic words, thank you, in heartfelt celebration of receiving the news that he or she is full of health again. You could imagine the person calling you to give you the news, or imagine them telling you in person and really see and feel your reaction. When you can feel as grateful now as you would when you heard the news that the person's health had been fully restored, it will guarantee that the gratitude you feel is as sincere and as powerful as it can be. To wave your magic wand to help someone you love with their wealth, follow the same magical practice and be as grateful as if they had the wealth they needed right now. Imagine their wealth has been fully restored. It is done. And you are saying the magic words, thank you, because you have just received the amazing news. If a person you know is going through a tough time, but you don't know what specifically they need, or if they need help in more than one area, then you can follow the same magical practice and wave your magic wand by giving thanks for their happiness or for their health, wealth, and happiness together. Today, choose three people you care about who are currently in need of health, wealth, or happiness, or all three. Get a photograph of each person if you have one, and keep the photographs in front of you while doing this practice. Take the first person, hold their photograph in your hand, then close your eyes and for 1 minute, visualize yourself receiving the news that the person has been fully restored with whatever they need. It is much easier to visualize yourself receiving the news than it is to visualize. For example, an ill person, healthy again, or a depressed person, happy again, or a financially stressed person, abundant again. And you will feel more excitement and gratitude if you involve yourself in your visualization. Open your eyes and with the photograph still in your hand, say the magic words, thank you, slowly 3 times for that person's health, wealth, or happiness, or whatever combination they need. Thank you, thank you, thank you for name, health, wealth, or happiness. As you finish with one person, move on to the next person and follow the same 2 steps until you have finished the magic wands practice by sending health, wealth, or happiness to all 3 people. You can also use this powerful practice when you are walking down the street or going about your day and you come across someone who is obviously lacking happiness, health, or wealth. Imagine you have a magic wand and in your mind wave it by giving heartfelt thanks for their wealth, health, and happiness. And know that you have set a real force of energy into motion. Using gratitude to help someone else with his or her health, wealth, and happiness is the single greatest act of gratitude you can perform. And one of the magical things about it is that the health, wealth, and happiness you fervently wish for others, you also bring to yourself. Magic practice number 24, the magic wand. 1, count your blessings. Make a list of 10 blessings. Write why you are grateful. Reread your list and at the end of each blessing, say thank you, thank you, thank you. And feel as grateful for that blessing as you can. 2,
choose three people you who you care about and who you would like to help with more health, wealth, happiness, or all three. If you have them, collect a photograph of each of the three people and keep it in front of you while doing the magic wand practice. 4. Take one person at a time and hold their photograph in your hand. Close your eyes and for 1 minute visualize the person's health, wealth, or happiness has been fully restored and you are receiving the news. 5. Open your eyes and with the photograph still in your hand, say the magic words slowly. Thank you, thank you, thank you for names, health, wealth, or happiness. 6. As you finish with one person, move on to the next person and follow the same 2 steps until you have finished the magic wands practice for all 3 people. 7. Just before you go to sleep tonight, hold your magic rock in one hand and say the magic words, thank you, for the best thing that happened during the day. Thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you. Thanks a lot. Yatish sir, aapko sunai de raha hai? Yatish sir, are you there? Okay. So this, what we created with the magic wand is, a magic wand is specially for helping others. अगर आपके फैमिली में आपके रिलेटिव्स में आपके फ्रेंड सर्कल में जो आपको दिख रहा है कि दे आर नॉट इन अ गुड कंडीशन दे आर सफरिंग हेलो यतीश सर सो एनर्जी फ्लोज वेयर अटेंशन गोज दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट विच मीन्स आपके हाथ में मैजिक स्टिक है और आपने अपने माइंड को अपने दिल से आप अगर अपनी इंटेंशन उस जगह पे लेके जाते हो कि ये मैजिक हो जाए और आपने मैजिक होने का मतलब ये होता है यू हैव टू शो थैंक यू थैंक यू थैंक यू गॉड थैंक यू यूनिवर्स कि आप यानी कि आपको एक अपॉर्चुनिटी मिली है कि आप किसी का भला कर सको ठीक है So you will say thank you God, thank you universe, and you are taking a magic wand of your hand. अगर लोगों के सामने करोगे तो मजाक बनेगा उससे अच्छा आंख बंद करके आंखों से ही आप पूरा जहां पे आपने उस इंसान पे डालनी है अगर उसकी फोटो सामने है तो ठीक है नहीं है तो आप आंखों में ही उसको विजुअलाइज करके शी इज हैविंग शी इज हैप्पी एंड शी इज हेल्दी मैं चाह रही थी यतीश सर अगर बोलते तो हम उस लेडी का नाम मेरे को बताया था सर मैं भूल गई If he tells the name, so we can actually send that magic energy from each one of us to that lady so that she is perfectly fine. So I think so she is busy over there. Message bhi bheja to wo jawab nahi de rahe. So that's okay. So your energy flows their attention. So aap agar apna pura attention usko dete ho, aap sadak pe ja rahe ho, aap koi gareeb ja raha hai, usko aap dekhte ho, ki bimari pe dekhte ho, kuch cheez pe dekhte ho, तो अगर आप अपने आंख बंद करके उसको भी विशेस दे देते दैट इज आल्सो वेरी वेरी गुड सो कीप डूइंग दैट एंड ग्रैटिट्यूड एक ऐसी चीज है ग्रैटिट्यूड सिर्फ आपका थैंक यू करना ही नहीं होता है ग्रैटिट्यूड अभी मैं एक वीडियो शो करूंगी विच विल शो हाउ व्हाट काइंड ऑफ ग्रैटिट्यूड दैट कैन बी शोन टू पीपल यू नो एंड दैट इज अ रियल फोर्स ऑफ यूनिवर्स जो कि एक्चुअल में मिरेकल्स ला सकता है द ओनली थिंग इज हम जिस मोड में होते हैं ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आपके पास कंप्लेंट्स हैं अगर आप किसी दूसरे को क्रिटिसाइज कर रहे हो अगर आप जेलस कर रहे हो अगर आप इफ यू आर इन दैट मोड इफ यू देन यू आर डूइंग द ग्रेटिट्यूड देन इट विल नॉट बी इफेक्टिव एट ऑल यू हैव टू हैव इन दैट हाइएस्ट मोड ऑफ वाइब्रेशन यू नो यतीश सर सो दैट इज हाँ जी हाँ मोनिका जी सर सर उन लेडी का नाम क्या है मैं नाम भूल गई उनका माधुरी देवी जैन
क्या है, कौन क्या नाम है? माधुरी देवी जैन. माधुरी देवी जैन, ओके थैंक यू. अभी थोड़ा बैड न्यूज है, मैं अंदर ही गया था, डिस्कनेक्ट हुआ था. ओके तो फिर पहली बार तो सरवाइव कर गई थी, अभी चांस कम है. कोई बात नहीं सर, हम अपना हम प्रेयर्स करते रहेंगे, बाकी जो होगा भगवान की मर्जी है. सो वी विल ट्राई आवर लेवल बेस्ट टू गिव हर द एनर्जीज दैट वी कैन गो अहेड. सो लेट अस ऑल ऑफ यू, लेट अस क्लोज आवर आईज एंड लेट अस गिव आवर फुल एनर्जी, पूरा मैजिक, पूरी एनर्जी. लेट अस प्रे टू गॉड. थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू गॉड, थैंक यू यूनिवर्स. We are praying for Madhuri Jain and putting magic wand on her perfect health. She is happy. We are healing each and every cell of Madhuri Jain. We are healing each and every cell of Madhuri Jain. Madhuri Jain is perfectly healthy. She is happy. She is smiling. She is sitting at home with Yatish sir. Chai pee rahi hai bachchon ke saath. Wow, and she's very, very happy. She's healthy. Her heart is completely healthy, functioning really well. We are, and all the, we acknowledge all the doctors over there. They are really doing their best, and whatever happens, happens for the highest good. We really pray for Madhuri Jain. And please give with the high energy. Energy means when you are full without thought, thoughtless mind ke saath, please magic dust dena or magic wand use karna. Thank you God, thank you universe. We love you God, we love you universe. Whatever happens, happens for the best. Thank you sir, thank you so much. So when you are doing for their health, जिसके भी बारे में उसकी फोटो रखो, या और अगर सपोज जैसे कि अब ये केस है, इसमें हमारे पास फोटो नहीं है उनकी, बट एटलीस्ट वी नो द नेम, तो आप नेम से बोलोगे तो नेम से ऑटोमेटिकली एनर्जी उन्हीं की तरफ जाएगी, बिकॉज एज शी इज कनेक्टेड टू यतीश जैन सर, तो हम यतीश जैन के साथ कनेक्ट करके उनको कर रहे हैं, जिससे कि एनर्जी उन्हीं को जाएगी, बिकॉज ही इज कनेक्टेड टू दैट लेडी, तो ऑटोमेटिकली एनर्जी वहीं फ्लो करेगी. तो डोंट वरी अबाउट इट. So every energy, all magical energies of everybody sitting over here has gone to Madhuri Jain, and she's perfectly fine, healthy, wealthy, and very, very, the, every cell is being, you know, healed over there. All the healings to her, all the blessings to her, rest whatever God, what is the highest good, it will happen. Thank you God, thank you universe for giving us the opportunity to do this. Thank you so much God, thank you so much universe. Similarly, अगर वेल्थ के लिए करना है, इफ समथिंग इज ब्लॉक्ड, अगर हम यहाँ पे बात करते हैं नितेश सर को, लेट अस गिव मैजिकल एनर्जी टू नितेश सर, एज लेट अस वेव मैजिकल वैंड ऑन नितेश सर, बिकॉज द एनर्जीज, द वेल्थ, ऑल द एनर्जीज आर फ्लोइंग टूवर्ड्स हिम. लेट अस हील दैट एंड इज वेरी हेल्दी. हम सबको पार्टी दे रहे हैं. He's so happy, and he's coming. The more abundance is coming towards him. Lots of energy is sent to Mr. Nitesh. Thank you, God. Thank you, universe. Thank you, God. Thank you, universe, for giving us this opportunity to use magic wand. Thank you so much. We love you. सिमिलरली किसी की टफ सिचुएशन चल रही है, तो उसको भी आप में माइंड में विजुलाइज करके यू कैन एक्चुअली गिव देम लॉट्स ऑफ हैप्पीनेस, हेल्दी, वेल्दी, एंड यू नो दे आर रियली हैप्पी. हैप्पी तभी होगा ना जब वो बिल्कुल ठीक होंगे. सो लेट दस, जहां आपको कुछ पता नहीं है उस फैमिली के बारे में, तो देन यू डू फॉर देयर सिचुएशन फॉर हैप्पीनेस एंड हेल्दी लाइफ. ओके So, Tejasvi saying, please help me with pace up my work speed. So, we send, okay. So, uska ye tough situation chal raha hai, Tejasvi ko speed up nahi kar pa rahi hai. So, let us put a magic wand to Tejasvini as she is
she has got the wisdom to do the work in a good pace. She's healthy, happy, energetic, and doing the work in right way and right time with perfect wisdom. Thank you, thank you, thank you. Thank you, God. Thank you, universe. Thank you so much. Okay, so thank you all. Thank you so much. ये अटक गया. पीपीटी नजर आ रही है सबको? ओके. मैम वीडियो नहीं आ रही है. कर रहे हैं. इससे पहले पीपीटी आ रही थी. Hello, I'm Brian Tracy. Today I want to talk to you about gratitude and its effects on your overall life and happiness. There's a natural tendency in this world, especially if you grew up in an environment where people complain a lot, to think adults complain a lot. It's amazing how many conversations then become pity parties, where people talk about what they like to call, ain't it awful? Ain't it awful, I get stuck in traffic. Ain't it awful, my kid didn't get good grades. Ain't it awful, I didn't get that job promotion. Ain't it awful this, and ain't it awful that. The most common phenomena in modern psychology. So instead of thinking this way, think about the things for which you are truly grateful. Think about every little thing you have in your life that you are blessed to have. Think about the fact that you woke up this morning. That's good, a lot of people didn't. Think about the fact that you have a roof over your head. It's a billion people that don't. Think about the fact that you have a future set before you. Think about all the opportunities that await you in this lifetime, which are virtually unlimited. No matter what your current position is in life, there are always good things if you look deep enough. Even thinking about something as small as the breakfast you ate this morning, or of a friend that you're looking forward to seeing, can have an enormous impact on how you feel on a minute-to-minute, day-to-day basis. Then no matter what your current position is in life, if you think positive thoughts, it's going to get better. Even in the midst of the greatest difficulties you'll experience in life, you can always find things for which you are truly grateful. One of the most important things that you can do in life is to take a piece of paper and write down all the things for which you are truly grateful. And by the way, you're going to need more than one piece of paper. If you take the time to write these things down on paper, you'll be amazed at what you come up with. I always like to tell people to develop the habit of practicing the four A's. The first A stands for appreciation. Take every opportunity each day to thank every person for everything that he or she does, small or large, in the process of carrying out their duties in your home or at your work. Every time you develop an attitude of gratitude and just say, thank you to a person, three wonderful things happen. First, their self-esteem goes up. They feel better and more valuable. They even feel more motivated to do more of the things for which they received appreciation in the first place. One of the best people-building, child-building, marriage, relationship-building tools of all is just to say thank you all the time. Now, the second A stands for approval. Give praise and approval on every occasion for every accomplishment of whatever size. Give praise for every good effort. Give praise for every good suggestion or idea. Just say, that's good. Especially praise people when they do something that goes above and beyond the call of duty. Praise immediately.
Praise specifically. Praise regularly. Whenever you praise people, they experience it actually physically and emotionally. Their self-esteem goes up, and they feel happy inside. They like themselves and feel more valuable. And whatever you praise gets repeated. In fact, the definition of self-esteem is the degree to which a person feels himself or herself to be praiseworthy. The third A stands for admiration. Continually compliment people on their traits, such as punctuality and persistence. Compliment people on their accomplishments, both at work and in their private lives. Every time you admire something about another person, you raise that person's self-esteem and make them feel happier. The fourth and final A stands for attention. This simply means that you listen patiently, listen quietly, listen calmly, listen thoughtfully, and listen without interrupting. True listeners hear what's being said to them. By expressing your gratitude to others in this way, you unwittingly increase your own happiness. The habit of feeling and expressing gratitude to those around you and to life in general has a wonderful effect on your personality and overall life circumstances. Remember, you become what you think about most of the time. An attitude of gratitude, which is the highest way of thinking, causes you to be more sensitive and aware to people around you. The more gratitude you have, the more gratitude you express, the better and more positive your personality will be. The higher your self-esteem becomes, the more popular and liked you will be by all the people around you. Before we wrap up, I'd like to leave you with a thought to share with your friends and followers. Here it is. Even in the midst of the greatest difficulties you will experience in life, you can always find things for which you are truly grateful. Those are just a few things you can do to begin developing an attitude of gratitude. If you haven't seen my other videos about increasing your happiness and satisfaction in life, take a look. Now, I'd love to hear from all of you. So my question to you today is, how do you make it a point to express gratitude on a daily basis? Leave a comment below and I'll be sure to follow up with you. Thanks for watching. And remember, if you want to change your future, take action and take action now. If you enjoy this video. So it is not only the thank you, it is the attitude of gratitude we need to show for raising the self-esteem of the other person, you know. और बहुत इम्पॉर्टेंट होता है अगर आप किसी को रियलाइज कराना चाहते हो उसका मतलब किसी स्टोर का कोई भी बंदा हो आपको गुस्सा भी आ रहा है उसने कुछ ऐसा काम किया है बट जो काम अच्छा है बस उसकी तारीफ करो आपने एक उसकी तारीफ की बाकी काम वो अपने आप ठीक करना शुरू कर देगा दैट इज द वे ऑफ लाइफ यू नो एंड दैट इज हाउ यू कैन टीच द पीपल यू नो कि हाउ टू बी लाइक द बेस्ट इन देयर जॉब्स यू नो उसमें से अगर 10 काम में से वो 8 काम खराब करता है 2 काम उसके आप उसको अप्रिशिएट करोगे ना एंड यू पुट अ मैजिक वैन एंड देन ऑटोमेटिकली एक ग्रेटिट्यूड शो करोगे ऑटोमेटिकली बाकी जो काम करेगा ऑटोमेटिकली उसमें भी डिफरेंस आना शुरू हो जाएगा सो दैट आई हैव सीन इन मेनी पीपल यू नो बहुत मेरी अपनी जॉब में भी बहुत जगह पे ऐसे हुआ कि द पीपल आई मेट दे आर नॉट रेडी टू डू द वर्क और कुछ तो एक छोटा सा जो भी अच्छा काम है ना उसकी तारीफ पे तारीफ करो अब उसको और अच्छा बनाने के लिए दे विल डू रेस्ट ऑफ द थिंग्स आल्सो व्हिच इज वेरी वेरी गुड सो कीप डूइंग दैट यू नो एनीबडी हैज टू शेयर एनीथिंग ऑन दिस मैम हम अपने बच्चों को ही ले लेते हैं जैसे अगर हम उन्हें एक चीज पे अप्रिशिएट करेंगे तो वो और भी चीजें अच्छी करने शुरू कर देंगे एब्सोल्युटली वेरी वेरी ट्रू हम क्योंकि हमारे हम एक्चुअली क्या होता है ना हमारा ह्यूमन डिजाइन है हम लोग कुछ एक एक्सपेक्टेशन है किसी से अगर वो नहीं होती है तो फिर हमारे को गुस्सा आ जाता फिर हम बोलते ये भी नहीं हुआ वो भी नहीं हुआ ऐसे भी नहीं किया वैसे भी नहीं किया सो वी आर इन दैट मोड ऑल द टाइम उसकी वजह से जो किया उसको आप अप्रिशिएशन करो एंड देन डू द रेस्ट ऑफ द थिंग्स यू नो सो दैट विल बी कंपनसेटेड इन फैक्ट व्हेन आई गिव द ट्रेनिंग्स यू नो और मैं जब ऑडिट भी करती हूँ स्कूल्स के अंदर जाके और मैं टीचर्स की ट्रेनिंग भी लेती हूँ
और टीचर्स को ऑब्जर्व भी करती हूँ मैं क्लासेस में जाके. तो द बेस्ट थिंग दैट आई डू इज ऑल द टाइम एवरी टाइम आई अप्रिशिएट वाओ यू सच वंडरफुल यू डू दिस यू नो इतना अच्छा आपने ये कराया आपका ये कॉन्सेप्ट इतना अच्छा था ये कॉन्सेप्ट इतना अच्छा था ये कॉन्सेप्ट. तो वो जब मैंने उसको एक बार समझा दिया जब मैंने उसको इतनी अप्रिशिएशन कर दी उसके बाद लिटिल बिट फ्यू थिंग्स दैट यू नीड टू फोकस ऑन इज दिस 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 देन दे व्हेन दे हैव रेज देयर सेल्फ एस्टीम जब उनकी रेज हो जाती है देन दे एक्सेप्ट एनीथिंग दैट यू टॉक अबाउट अदरवाइज दे आर नॉट दे बिकम रिजाइंड टू थिंक कि हम ऐसे क्यों कर रहे हैं ऐसे क्यों बोला वैसे क्यों बोला तो अदरवाइज वो एक्सेप्ट ही नहीं करेंगे आपको कोई भी स्टेटमेंट. Once you raise their self-esteem, then you can talk what you really want to go ahead with. So you can do that. मैम एक दिन की बात है मैंने ना जसकीर को कुछ कहा कांका ये कुछ अपना काम कर रही थी स्कूल के असाइनमेंट तो इसने मेरे को बोला अच्छा मम्मा और इतनी देर में मैंने कर लिया मैंने कहा थैंक यू ये मेरी तरफ देखे कहती मैंने तो किया ही नहीं आप मेरे को थैंक यू क्यों कह रहे हो मैंने कहा आपने मेरे को ना तो नहीं बोला. फिर दूसरी बार यही बात हुई कहती मम्मा मैंने तो काम किया ही नहीं पर आप मेरे को फिर से थैंक यू बोल रहे हो मैंने कहा आप मेरे को ये भी कह सकते थे कि मैं नहीं कर सकता पर आपने मेरे को ना नहीं बोला आपने कहा अच्छा मम्मा मैं कर रहा हूँ. हाँ. आप अपने काम से उठ के जाते मैंने देखा आप काम करे तो मैंने वो काम कर लिया तो मैंने इसके लिए कहा कि थैंक यू एटलीस्ट आपने मेरे को मना नहीं किया आपने मेरे को बोला हाँ जी मम्मा मैं कर रहा हूँ तो मैंने कहा फिर ये अच्छा ऐसा भी होता है So this is the way we, or even in parenting, you know, this is such a beautiful thing for parenting. You know, normally parents ऐसे नहीं सोचते. हम अपने आप pattern ही change करना चाहते. The moment we change the pattern, automatically the people will be attracted towards you. That. So let's do an activity. Health का हमने कर लिया. Wealth का भी वैसे तो हमने तीनों कर ही लिए. But एक कोई भी आप choose कर लो अपनी life में से जिसको आप the magic wand देखें you really want to wish them, you know. So we can do that. Just do any one person ka health ka ya wealth ka relationship ka. I'm so blessed and grateful to God and universe and waving his magical wand for the best health or the best whatsoever you want to go ahead. टी यू मतलब थैंक यू है. ग्रेट डन वेरी नाइस. दोज यू हैव डन प्लीज पुट इट राइट डाउन ओवर देयर. Done. Perfect. Everybody has done. Great. So thank you. I'm so blessed and grateful to the universe that all the members of Magic Group are sharing the channel link with everyone. They are subscribing. They are liking the videos. Thank you so much, everyone. Thank you. God bless you all. So this is the assignment for tomorrow. Magic Wand ka. Aapne teen logon ko choose karna hai. Unki photograph rakhni hai. Aur प्लीज रिमेम्बर जिन तीन की फोटोग्राफ और उनके कंसर्न्स जो भी आप करोगे अपनी भी कर सकते हो कोई बड़ी बात नहीं है तो आप सामने रखो और अपने अगर एंड देन यू विल से थैंक यू गॉड थैंक यू यूनिवर्स और जो भी आप विश करना चाहते हो यू कैन मैजिक वैंड के जैसे एक जादू की छड़ी घुमाते हैं ना ऐसे ही उनके ऊपर घुमा देना और उनके लिए विश कर देना. और सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात है आप अगर किसी के लिए करना चाहते हो अपने ब्रदर के लिए अपने सिस्टर के लिए अपने रिलेटिव्स के लिए फ्रेंड्स के लिए तो आप जब भी उनके लिए विजुलाइज करोगे तो विजुलाइज करते हो कि दे आर हैप्पी दे आर एंजॉयिंग तो उनके साथ आप अपने आप को भी लिंक कर लो कि आप भी वहीं बैठे हो ठीक है और आप वहीं बैठे हो एंड देन यू आर एंजॉयिंग विद देम कुछ भी कर सकते हो मतलब चाहे
डिनर हो, लंच हो, चाय हो, स्नैक्स हो, कुछ भी कर रहे हो, बाहर खेल रहे हो या सेलिब्रेट कर रहे हो, कुछ भी, बट यू हैव टू बी प्रेजेंट ओवर देयर इन दैट सीन. सो दैट बिकम्स मोर इम्पैक्टफुल बिकॉज यू आर प्रेइंग फॉर देम. सो लेट अस यू विल डू दिस एक्सरसाइज एंड टीम के करने हैं, तीनों को एक साथ करना. रीजन बींग वेन यू आर डूइंग फॉर समवन यू नो यू आर रेजिंग योर वाइब्रेशन, जब वो वाइब्रेशन रेज हो जाती है फिर आप दो घंटे बात करोगे तो वो वाइब्रेशन आए ना आए वो नहीं हो सकता, बट आप एक साथ तीनों करोगे दैट विल बी बेटर फॉर गिविंग यू नो डूइंग मैजिक वैंड फॉर दोस पीपल. एनीबडी हैज टू शेयर एनीथिंग? शेयरिंग्स तो खैर बहुत सारी हो गई ना. एनी गेस दिस इज अ ब्यूटीफुल मैजिक मैन. यस इश्नीत बोलो. मैम इट वाज माय बर्थडे यस्टरडे. So, many happy returns of the day. God bless you. Thank you so much. Thank you so much. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Thank you so much. Thank you. इतनी सारी wishes तुम्हारे को तुमने वो कर. I'm so blessed. Thank you so much. Thank you. Magic band on you, and you have a wonderful magical life, and you create miracles in your life. Bless you. Bless you. Bless you. Thank you so much. That's so sweet, ma'am. Thank you. So, ma'am, yesterday, as because of lockdown, there was also nothing open. So, I had nothing planned for my birthday. I wasn't going out with my friends or with anyone. I just called up my two of my cousins because we met for Rakhi. So, I just put them at my home. Ki, nahi nahi, you'll go along with me. At least we'll do something. Mm-hmm. And because this whole week was super busy, Icha's wedding, it was like a wedding at my place only because our families are very much connected. Mm-hmm. And then Rakhi preparations and with everything going on, my parents were like, we are not going to do anything for you. We are tired. And I was like, okay, because you know, my birthday is like a big celebration. Okay. I'm the youngest one, so yeah. And so I was like, theek hai, kuch nahi hota, don't do anything. But still, it turned out to be amazing. My bhabhi baked the cake for me. Icha sister wow. baked the cake for me. And then even though we were doing nothing, but still we had so much fun. And wow. it was really good. And I got so many wishes. Some of the people, I don't know whether they were really wishing me from heart or not. But I accepted it fully and I was like, I'm happy. I got their wishes. So I'm happy. Very good. Very, very nice. So yeah, it was a magical day, I will say. Great. So don't say that ki unhone dil se di ya nahi di. Jisne wishes di, you have to accept it dil se. That's it. Exactly. Wo kya karke, kyun kar rahe hai, you don't know. But you got the wishes and you are not getting wishes from the people. You are getting wishes from the universe. Always remember, you are getting money, you are getting from universe. You are getting wishes, you are getting from universe. Hum yahan pe 19 log baithe hain, wo aapko wishes de rahe hain. Wow, what a fortunate personality you are. Yes, ma'am. Ma'am, ye change bhi maine notice kiya because over the years main thi, main pehle ki acha kisi ka phone nahi aaya ya friend ka agar inka nahi aaya. In fact, कल भी अगर किसी का लेट भी आया ना मुझे बुरा नहीं लगा, मुझे विश मिली है, आई एम हैप्पी, मुझे ब्लेसिंग मिली है किसी की. सो या आई वाज रियली हैप्पी. यस, थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच. थैंक यू फॉर शेयरिंग दिस अमेजिंग. थैंक यू. थैंक यू ऑल ऑफ यू. थैंक यू सो मच. लव यू ऑल एंड यूज योर मैजिक वैंड. अपना मैजिक की छड़ी घुमाते रहो, लोगों को ब्लेस करते रहो एंड कीप ऑन क्रिएटिंग. मोनिका मेरा बर्थडे कब आएगा यार? मेरा मन कर रहा है. बर्थडे कब है? कल मना लेते हैं. 4 नवंबर है. हाँ यार, कल बनाओ यार. कल विश मना लेते हैं. सबसे कल आप सबसे विशेष मना लें. कल अनमोल का बर्थडे मनाना है हम सब. यस यस, डन है डन है. उनके बाद मेरा आने वाला है. व्हेन इज योर बर्थडे मानवी? मैम 13th ऑफ अगस्त. Oh my goodness, oh, that's so near. August. Yes, ma'am, I know. Yes, I remember. My birthday 13th ko August ko hota hai mere bade brother ka. Haan, I remember. Haan, mujhe yaad hai, last office mein bhi humne yaad kiya tha. Haan, great, great. Anmol kal birthday mana rahe hum 6th August ko, right? ठीक है, done है, done है. Done है. नहीं, इस साल 2020 का मेरा नया birthday है. Perfect है. First birthday. हाँ, ये बात सही है. आई एम जस्ट अ न्यू बॉर्न बेबी. यस, दैट इज सो एक्साइटिंग ना, जब आप दोबारा पैदा हो रहे हो. इट्स लाइक अ रीबर्थ.
That is awesome, yeah. And that also, that also online, my God, with a magic. Arre, wow. नींबू पानी लेके आ, कोई ड्रिंक लेके आएगा, कुछ खाने को लेके आएगा, तब तो बर्थडे पार्टी का फील आएगा यार. Yes. तो सब सबको रिक्वेस्ट करी जा रही है कि सब अपना अपना खाने का सामान सामान लेके आए, साथ में लेके आए. वेरी ट्रू. ग्रेट. आज वो मेरी परी परी के ब्रदर का नया वेंचर लॉन्च हुआ है, करारा करके, इन जनकपुरी दे हैव क्रिएटेड अ फूड वेंचर. वाओ. किसी को अपॉर्चुनिटी मिले, यू कैन गो एंड हैव लंच ओवर देयर और डिनर, जो भी स्नैक्स करो, मेरा नाम लेके चले जाना. गुड. अ वेरी नाइस नेम करारा, एंड उसका लोगो भी इतना सुंदर है, इट इज रियली ब्यूटीफुल. ग्रेट. सही है मोनिका, मेन्यू भी तो एटलीस्ट भेजो, हम मन में ही खा लेंगे. हाँ हाँ, पक्का मेन्यू भेजती हूँ मैं. ठीक है, डन. तो मैम कल सर के बर्थडे पे, ऑल गुड इवनिंग, बाय बाय. यस, ओके, थैंक यू दीदी, बाय बाय. थैंक यू मोनिका, बाय. थैंक यू एवरीवन, बाय.